बटर, थोड़े से बारीक कटे हुए अदरक लहसुन में ऐड कर देते हैं प्याज। प्याज भुनने के बाद अब इसमें डाल देते हैं हरी मिर्च, थोड़ी सी लेंगे हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च, पिसा हुआ धनिया, अमचूर पाउडर, चाट मसाला, रॉक सॉल्ट, काली मिर्च, इमली का पानी। अब डालते हैं टमाटर। अब इसमें डालते हैं धनिया और पुदीने का पेस्ट, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। और ये जो छोले हमने लिए हुए हैं ये हमने ओवरनाइट सोक करके और सुबह इसको सीटी मार ली कुकर में। कैसे सॉफ्ट हो गए हैं, बिल्कुल ऐसे ही सॉफ्ट करने हैं। इनको भी ऐड कर देंगे, ऐसे मैश भी कर देंगे। इसमें डालते हैं कस्तूरी मेथी, थोड़ा सा हरा धनिया, गरम मसाला, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको। स्ट्रीट स्टाइल चटपटे से छोले हमारे बन गए हैं। अब कुलचे सेक लेते हैं। और ये हमारा पे तो आइए टेस्ट करते हैं कैसा बना है। बहुत ही शानदार, मज़ा आ जाएगा।